नमस्कार। रसोई के चमत्कार में आपका स्वागत है। क्या आप भी खांसी और गले की खराश से परेशान हैं? मैंने भी इसी परेशानी को अभी अभी झेला है। तो मुझे ध्यान आया वह नुस्खा जो बचपन में हमारी माँ हमें बनाकर देती थी। मैंने उसी नुस्खे से अभी रिसेंटली खांसी से छुटकारा पाया है। उसे मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही आसान और झटपट तैयार हो जाने वाला घरेलू नुस्खा है। तो चलिए इसे बनाकर आपको दिखा देती हूँ। यदि अच्छा लगे तो आजमा कर देख लीजिए। सामग्री तो हमारी रसोई में ही उपलब्ध है, उसे जान भी लेते हैं और झट से बना भी लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए अदरक 1 टुकड़ा, काली मिर्च 1 चुटकी, शहद 1 चम्मच, लहसुन की 4-5 कलियां। अब हम अदरक के टुकड़े करके लहसुन को मिलाकर कूट लेते हैं। अब इस पेस्ट को महीन कपड़े पर डाल लेते हैं और इकट्ठा करके रस को निचोड़ लेते हैं। अब इसे शहद में डाल देते हैं। काली मिर्च पाउडर भी डालकर इसे अच्छे से मिला लेते हैं। ये पतला घोल बन जाएगा। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी। इसे सेवन हमने कैसे करना है ये भी जान लीजिए। इस घोल का 1 चम्मच भरकर अपने गले में सीधा उड़ेल लेंगे। एक बार सुबह और एक बार रात को सोने से पहले। इन सभी चीजों के मिलने से गले में जो कफ जम जाता है वह पतला होकर निकलने लगता है। थोड़ी सावधानी यह रखनी है कि इसके ऊपर से पानी नहीं पीना। यदि आप लहसुन का प्रयोग नहीं करते तो केवल अदरक के रस को शहद में काली मिर्च के साथ घोलकर सेवन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसे आजमा कर देखें। यदि लाभदायक लगे तो इसे अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सबको इसका लाभ मिल सके। और मेरे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर दें। आज बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद। नमस्कार।